इस वक्त की वड्डी खबर पंजाब सरकार दे नाल संबंधित सामने आ रही है। तुहानू दस दिए कि जदों तो पंजाब दे विच आम आदमी पार्टी की सरकार आई है उदों बाद लगातार एक तो बाद एक वड्डे ऐलान जो ने सीएम भगवंत मान दे वल्लों किते जा रहे ने। जेकर हाल ही दे विच सब तो पहले ऐलान की गल की जाए तो तुहानू दस दिए कि उन्होंने 25,000 नौकरियों का ऐलान किया सी ते जिस दे तहत हुण तुहानू दस दिए कि पंजाब दे विच भगवंत मान सरकार अध्यापकों नू वड्डा तोहफा देण जा रही है। अध्यापकों दीआं नवीआं पोस्टां खुलण जा रहीआं ने। दस दिए कि 10,500 अध्यापकों की नवी भर्ती जो है वह पंजाब दे विच आम आदमी पार्टी की सरकार जो है वह करन जा रही है। हालांकि इस दे बारे वड्डा दावा जो है वह पंजाब दे सिक्ख्या मंत्री गुरमीत सिंह मीथेर दे वल्लों किया गया। तुहानू दस दिए कि उन्होंने खुद कहा कि 10,500 अध्यापकों की पंजाब दे विच जल्द भर्ती हो जा रही है। दस दिए उन्होंने कहा कि पंजाब दे विच सिक्ख्या दे ढांचे नूं बेहतरीन बनाउण दे लई वध तों वध अध्यापकां दी भर्ती करनी लाजमी है। इस तों बिना उन्हां दा कहना है कि सिक्ख्या ढांचे दे विच सुधार जो है वह नहीं हो सकता। तो 10,500 अध्यापकों की नवी भर्ती जो है पंजाब दे विच आम आदमी पार्टी की सरकार करन जा रही है। हालांकि जेकर गल की जाए बरनाला की तो बरनाला दे विच ETT अध्यापकों का लगातार धरना जो है वह सिक्ख्या मंत्री के घर के बाहर जारी है। हालांकि बीते दिन गल भी हुई सी परंतु ETT अध्यापक अपनी ਵੱਖ-ਵੱਖ ਮੰਗਾਂ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਸਿੱਖਿਆ ਮੰਤਰੀ ਦੇ ਘਰ ਦੇ ਬਾਹਰ ਡਟੇ ਹੋਏ ਨੇ। ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕਹਿਣਾ ਹੈ ਕਿ ਜਦੋਂ ਤੱਕ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਮੰਗਾਂ ਪੂਰੀਆਂ ਨਹੀਂ ਹੋ ਜਾਂਦੀਆਂ ਉਦੋਂ ਤੱਕ ਉਹ ਇੱਥੋਂ ਨਹੀਂ ਹਿੱਲਣਗੇ। ਤਾਂ ਦੂਜੇ ਪਾਸੇ 10,500 ਅਧਿਆਪਕਾਂ ਦੀ ਨਵੀਂ ਭਰਤੀ ਜੋ ਹੈ ਉਹ ਪੰਜਾਬ ਸਰਕਾਰ ਖੋਲ੍ਹਣ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ। ਹਾਲਾਂਕਿ ਜੇਕਰ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਜਾਵੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਸਿੱਖਿਆ ਮੰਤਰੀ ਗੁਰਮੀਤ ਸਿੰਘ ਮੀਥੇਰ ਵੱਲੋਂ ਅਧਿਆਪਕਾਂ ਸੰਬੰਧੀ ਇਹ ਵੱਡਾ ਐਲਾਨ ਜੋ ਹੈ ਉਹ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਪੰਜਾਬ ਵਿੱਚ ਜਲਦੀ ਹੀ 10,500 ਅਧਿਆਪਕਾਂ ਦੀ ਭਰਤੀ ਕੀਤੀ ਜਾਵੇਗੀ। ਨਵੀਂ ਭਰਤੀ ਕਰਕੇ ਅਧਿਆਪਕਾਂ ਦੀ ਘਾਟ ਨੂੰ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੂਰਾ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇਗਾ। ਇਸ ਨਾਲ ਨੌਜਵਾਨਾਂ ਲਈ ਰੁਜ਼ਗਾਰ ਦੇ ਮੌਕੇ ਵੀ ਵਧਣਗੇ। ਦੱਸ ਦਈਏ ਕਿ ਫਾਜ਼ਿਲਕਾ ਪਹੁੰਚੇ ਸਿੱਖਿਆ ਮੰਤਰੀ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਸੂਬੇ ਨੂੰ ਸਿੱਖਿਆ ਅਤੇ ਖੇਡਾਂ ਦੋਵਾਂ ਖੇਤਰਾਂ 'ਚ ਦੇਸ਼ ਦਾ ਚੋਟੀ ਦਾ ਸੂਬਾ ਬਣਾਇਆ ਜਾਵੇਗਾ। ਅਧਿਆਪਕਾਂ ਦੇ ਸਮਰਪਣ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਵੀ ਕਮੀ ਜੋ ਹੈ ਉਹ ਨਹੀਂ ਛੱਡੀ ਜਾਵੇਗੀ। ਪੰਜਾਬ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਸੂਬਾਈ ਸਕੂਲਾਂ ਨੂੰ ਸਰਬੋਤਮ ਬਣਾਉਣ ਦੇ ਲਈ ਰਾਸ਼ਟਰ ਨਿਰਮਾਤਾ ਅਧਿਆਪਕ ਸਰਕਾਰ ਦੀ ਅਹਿਮ ਭੂਮਿਕਾ ਨਿਭਾਉਣਗੇ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਦਾਅਵਾ ਕੀਤਾ ਕਿ ਫਾਜ਼ਿਲਕਾ ਦੇ MR ਕਾਲਜ ਸਮੇਤ ਸਾਰੇ ਸਰਕਾਰੀ ਕਾਲਜਾਂ ਵਿੱਚ ਨਵੇਂ ਕੋਰਸ ਵੀ ਜਲਦ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤੇ ਜਾਣਗੇ ਜਿਸ ਦੇ ਨਾਲ ਨੌਜਵਾਨਾਂ ਨੂੰ ਉੱਚ ਸਿੱਖਿਆ ਦੇ ਮੌਕੇ ਮਿਲਣਗੇ। ਖੇਡਾਂ ਬਾਰੇ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਦਿਆਂ ਗੁਰਮੀਤ ਮੀਥੇਰ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਨਾ ਸਿਰਫ ਅੰਤਰਰਾਸ਼ਟਰੀ ਮੁਕਾਬਲਿਆਂ ਵਿੱਚ ਮੈਡਲ ਲਿਆਉਣ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਸਨਮਾਨਿਤ ਕਰੇਗੀ ਸਗੋਂ ਇਸ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਅਜਿਹਾ ਖੇਡ ਮਾਹੌਲ ਵੀ ਬਣਾਇਆ ਜਾਵੇਗਾ ਤਾਂ ਜੋ ਸਾਡੇ ਨੌਜਵਾਨ ਮੈਡਲ ਜਿੱਤ ਸਕਣ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਐਲਾਨ ਕੀਤਾ ਕਿ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਵੀ ਪਿੰਡਾਂ ਵਿੱਚ ਜ਼ਮੀਨ ਉਪਲਬਧ ਹੋਵੇਗੀ ਘਾਹ ਵਾਲੇ ਖੇਡ ਮੈਦਾਨ ਆਉਣ ਵਾਲੇ 2-3 ਸਾਲਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਰਕਾਰ ਵੱਲੋਂ ਬਣਾਏ ਜਾਣਗੇ। ਤਾਂ ਜਿੱਥੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਧਿਆਪਕਾਂ ਦੀ ਭਰਤੀ ਕਰਨ ਬਾਰੇ ਵੱਡਾ ਐਲਾਨ ਗੁਰਮੀਤ ਮੀਥੇਰ ਵੱਲੋਂ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਉੱਥੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸ ਦਈਏ ਕਿ ਖੇਡਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਪੰਜਾਬ ਨੂੰ ਇੱਕ ਚੋਟੀ ਦਾ ਸੂਬਾ ਬਣਾਉਣ ਦੇ ਲਈ ਵੀ ਅਹਿਮ ਐਲਾਨ ਜੋ ਹੈ ਗੁਰਮੀਤ ਸਿੰਘ ਮੀਥੇਰ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ। ਪਰੰਤੂ ਹੁਣ ਦੇਖਣਾ ਹੋਵੇਗਾ ਕਿ ਜ਼ਮੀਨੀ ਪੱਧਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਇਹ ਵਾਅਦੇ ਕਦੋਂ ਪੂਰੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਲਗਾਤਾਰ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਕਿ ਜਦੋਂ ਇੱਕ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਸੱਤਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਉਣਾ ਹੁੰਦਾ ਤਾਂ ਉਹ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਬਹੁਤ ਵੱਡੇ ਵੱਡੇ ਵਾਅਦੇ ਕੀਤੇ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਜਾਂ ਫਿਰ ਸੱਤਾ 'ਚ ਆਉਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਤਮਾਮ ਐਲਾਨ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਪਰੰਤੂ ਗਰਾਊਂਡ ਰਿਐਲਿਟੀਜ਼ ਦੀ ਕੁਝ ਹੋਰ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਪਰ ਹੁਣ ਦੇਖਣਾ ਹੋਵੇਗਾ ਕਿ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਤੋਂ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਉਮੀਦਾਂ ਨੇ, ਇਹ ਉਮੀਦਾਂ ਕਦੋਂ ਪੂਰੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ ਇਹ ਦੇਖਣਾ ਆਪਣੇ ਆਪ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਾਫੀ ਦਿਲਚਸਪ ਹੋਵੇਗਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਐਲਾਨ ਵੱਡੇ ਵੱਡੇ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਕਰ ਦਿੱਤੇ ਗਏ ਨੇ। ਇਸ ਵਕਤ ਦੀ ਵੱਡੀ ਖਬਰ ਪੰਜਾਬ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਨਾਲ ਸੰਬੰਧਿਤ ਸਾਹਮਣੇ ਆ ਰਹੀ ਹੈ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸ ਦਈਏ ਕਿ ਜਦੋਂ ਤੋਂ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਆਈ ਹੈ ਉਦੋਂ ਬਾਅਦ ਲਗਾਤਾਰ ਇੱਕ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇੱਕ ਵੱਡੇ ਐਲਾਨ ਜੋ ਨੇ ਸੀਐਮ ਭਗਵੰਤ ਮਾਨ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਕੀਤੇ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ। ਜੇਕਰ ਹਾਲ ਹੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਐਲਾਨ ਦੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਜਾਵੇ ਤਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸ ਦਈਏ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੇ 25,000 ਨੌਕਰੀਆਂ ਦਾ ਐਲਾਨ ਕੀਤਾ ਸੀ ਅਤੇ ਜਿਸ ਦੇ ਤਹਿਤ ਹੁਣ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸ ਦਈਏ ਕਿ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਭਗਵੰਤ ਮਾਨ ਸਰਕਾਰ ਅਧਿਆਪਕਾਂ ਨੂੰ ਵੱਡਾ ਤੋਹਫਾ ਦੇਣ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ। ਅਧਿਆਪਕਾਂ ਦੀਆਂ ਨਵੀਆਂ ਪੋਸਟਾਂ ਖੁੱਲ੍ਹਣ ਜਾ ਰਹੀਆਂ ਨੇ। ਦੱਸ ਦਈਏ ਕਿ 10,500 ਅਧਿਆਪਕਾਂ ਦੀ ਨਵੀਂ ਭਰਤੀ ਜੋ ਹੈ ਉਹ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਜੋ ਹੈ ਉਹ ਕਰਨ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ। ਹਾਲਾਂਕਿ ਇਸ ਦੇ ਬਾਰੇ ਵੱਡਾ ਦਾਅਵਾ ਜੋ ਹੈ ਉਹ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਸਿੱਖਿਆ ਮੰਤਰੀ ਗੁਰਮੀਤ ਸਿੰਘ ਮੀਥੇਰ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਕੀਤਾ ਗਿਆ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸ ਦਈਏ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਖੁਦ ਕਿਹਾ ਕਿ 10,500 ਅਧਿਆਪਕਾਂ ਦੀ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਲਦ ਭਰਤੀ ਹੋਣ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ। ਦੱਸ ਦਈਏ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਿੱਖਿਆ ਦੇ
ढांचे नूं बेहतरीन बनाउण दे लई वध तों वध अध्यापकां दी भर्ती करनी लाजमी है। इस तों बिना उन्हां दा कहना है कि सिक्ख्या ढांचे दे विच सुधार जो है वह नहीं हो सकता। तो 10,500 अध्यापकां दी नवीं भर्ती जो है पंजाब दे विच आम आदमी पार्टी की सरकार करन जा रही है। हालांकि जेकर गल की जाए बरनाला की, तो बरनाला दे विच ETT अध्यापकां दा लगातार धरना जो है वह सिक्ख्या मंत्री दे घर दे बाहर जारी है। हालांकि बीते दिन गल भी हुई सी, परंतु ETT अध्यापक अपनियां वक्ख-वक्ख मंगां नूं लैके सिक्ख्या मंत्री दे घर दे बाहर डटे हुए ने। उन्हां दा कहना है कि जदों तक उन्हां दीआं मंगां पूरियां नहीं हो जांदियां उदों तक वह इत्थों नहीं हिलणगे। तो दूजे पासे 10,500 अध्यापकां दी नवीं भर्ती जो है वह पंजाब सरकार खोलण जा रही है। हालांकि जेकर गल की जाए पंजाब दे सिक्ख्या मंत्री गुरमीत सिंह मीथेर वालों अध्यापकां संबंधी एक वड्डा ऐलान जो है वह कर दिता गया। उन्होंने कहा है कि पंजाब विच जल्दी ही 10,500 अध्यापकों की भर्ती की जाएगी। नवी भर्ती करके अध्यापकों की घाट में पंजाब दे विच पूरा किया जाएगा। इस नाल नौजवानों लिए रुजगार के मौके भी वधणगे। दस दिए कि फाजिलका पहुँचे सिक्ख्या मंत्री ने कहा कि सूबे में सिक्ख्या और खेडां दोवां खेत्रां च देश का चोटी का सूबा बनाया जाएगा। अध्यापकों के समर्पण में कोई भी कमी जो है वह नहीं छड़ी जाएगी। पंजाब सरकार के सूबाई स्कूलों सर्वोत्तम बनाने के लिए राष्ट्र निर्माता अध्यापक सरकार की अहम भूमिका निभाएंगे। उन्होंने दावा किया कि फाजिलका के MR कॉलेज समेत सारे सरकारी कॉलेजों में नवे कोर्स भी जल्द शुरू किए जाएंगे, जिस दे नाल नौजवानों उच्च सिक्ख्या के मौके मिलेंगे। खेडों बारे गलबात करदिया गुरमीत मीथेर ने कहा उन्होंने सरकार ना सिर्फ अंतरराष्ट्रीय मुकाबलों में मैडल लियाउण वालों सम्मानित करेगी, सगों इस दे नाल ही अजिहा खेड माहौल भी बनाया जाएगा ता जो साडे नौजवान मैडल जित सकन। उन्होंने ऐलान किया कि जिन्हों भी पिंडों में जमीन उपलब्ध होगी घा वाले खेड मैदान आने वाले 2-3 सालों के सरकार वालों बनाए जाएंगे। तो जिथे पंजाब दे विच अध्यापकों की भर्ती करन बारे वड्डा ऐलान गुरमीत मीथेर वालों किया गया, उत्थे तो दस दिए कि खेडों के भी पंजाब नू एक चोटी का सूबा बनाने के लिए भी अहम ऐलान जो है गुरमीत सिंह मीथेर दे वालों कर दिता गया। परंतु हुण देखना होगा कि जमीनी पद्धर दे उत्ते ए वादे कदों पूरे होंदे ने, क्योंकि लगातार कहा जाता है कि जदों एक सरकार ने सत्ता दे विच आउणा हुंदा है तां उह तों पहलां बहुत वड्डे वड्डे वादे किए जाते हैं या फिर सत्ता च आउण तों बाद तमाम ऐलान हो जाते हैं, परंतु ग्राउंड रियलिटीज़ की कुछ होर हुंदी है। पर हुण देखना होगा कि पंजाब दे विच आम आदमी पार्टी तो पंजाब दे लोकां नूं बहुत उम्मीदां ने, ये उम्मीदां कदों पूरियां हुंदियां ने यह देखना अपने आप दे विच काफ़ी दिलचस्प होगा, क्योंकि ऐलान वड्डे वड्डे आम आदमी पार्टी दे वल्लों कर दिते गए ने। इस वक्त की वड्डी खबर पंजाब सरकार दे नाल संबंधी सामने आ रही है। तुहानूं दस दिए कि जदों तो पंजाब दे विच आम आदमी पार्टी की सरकार आई है उदों बाद लगातार एक तो बाद एक वड्डे ऐलान जो ने CM भगवंत मान दे वल्लों किए जा रहे हैं। जेकर हाल ही दे विच सब तो पहले ऐलान की गल की जाए तो तुहानूं दस दिए कि उन्होंने 25,000 नौकरियां का ऐलान किया, जिस दे तहत हुण तुहानूं दस दिए कि पंजाब दे विच भगवंत मान सरकार अध्यापकों नूं वड्डा तोहफा देने जा रही है। अध्यापकों दीआं नवीआं पोस्टां खुलण जा रही ने। दस दिए कि 10,500 अध्यापकों की नवी भर्ती जो है वह पंजाब दे विच आम आदमी पार्टी की सरकार जो है वह कर जा रही है। हालांकि इस दे बारे वड्डा दावा जो है वह पंजाब दे सिक्ख्या मंत्री गुरमीत सिंह मीथेर दे वल्लों किया गया। तुहानूं दस दिए कि उन्होंने खुद कहा कि 10,500 अध्यापकों की पंजाब दे विच जल्द भर्ती हो जा रही है। दस दिए उन्होंने कहा कि पंजाब दे विच सिक्ख्या दे ढांचे नूं बेहतरीन बनाउण दे लई वध तों वध अध्यापकां दी भर्ती करनी लाजमी है। इस तों बिना उन्हां दा कहना है कि सिक्ख्या ढांचे दे विच सुधार जो है वह नहीं हो सकता। तो 10,500 अध्यापकों की नवी भर्ती जो है पंजाब दे विच आम आदमी पार्टी की सरकार करन जा रही है। हालांकि जेकर गल की जाए बरनाला की, तो बरनाला दे विच ETT अध्यापकों का लगातार धरना जो है वह सिक्ख्या मंत्री के घर के बाहर जारी है। हालांकि बीते दिन गल भी हुई सी, परंतु ETT अध्यापक अपनी वक्ख-वक्ख मंगां नूं लैके सिक्ख्या मंत्री दे घर दे बाहर डटे हुए ने। उन्हां दा कहना है कि जदों तक उन्हां दीआं मंगां पूरियां नहीं हो जांदियां उदों तक वह
ਇੱਥੋਂ ਨਹੀਂ ਹਿੱਲਣਗੇ ਤਾਂ ਦੂਜੇ ਪਾਸੇ 10,500 ਅਧਿਆਪਕਾਂ ਦੀ ਨਵੀਂ ਭਰਤੀ ਜੋ ਹੈ ਉਹ ਪੰਜਾਬ ਸਰਕਾਰ ਖੋਲ੍ਹਣ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ। ਹਾਲਾਂਕਿ ਜੇਕਰ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਜਾਵੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਸਿੱਖਿਆ ਮੰਤਰੀ ਗੁਰਮੀਤ ਸਿੰਘ ਮੀਥੇਰ ਵੱਲੋਂ ਅਧਿਆਪਕਾਂ ਸੰਬੰਧੀ ਇਹ ਵੱਡਾ ਐਲਾਨ ਜੋ ਹੈ ਉਹ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਪੰਜਾਬ ਵਿੱਚ ਜਲਦੀ ਹੀ 10,500 ਅਧਿਆਪਕਾਂ ਦੀ ਭਰਤੀ ਕੀਤੀ ਜਾਵੇਗੀ। ਨਵੀਂ ਭਰਤੀ ਕਰਕੇ ਅਧਿਆਪਕਾਂ ਦੀ ਘਾਟ ਨੂੰ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੂਰਾ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇਗਾ। ਇਸ ਨਾਲ ਨੌਜਵਾਨਾਂ ਲਈ ਰੁਜ਼ਗਾਰ ਦੇ ਮੌਕੇ ਵੀ ਵਧਣਗੇ। ਦੱਸ ਦਈਏ ਕਿ ਫਾਜ਼ਿਲਕਾ ਪਹੁੰਚੇ ਸਿੱਖਿਆ ਮੰਤਰੀ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਸੂਬੇ ਨੂੰ ਸਿੱਖਿਆ ਅਤੇ ਖੇਡਾਂ ਦੋਵਾਂ ਖੇਤਰਾਂ 'ਚ ਦੇਸ਼ ਦਾ ਚੋਟੀ ਦਾ ਸੂਬਾ ਬਣਾਇਆ ਜਾਵੇਗਾ। ਅਧਿਆਪਕਾਂ ਦੇ ਸਮਰਪਣ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਵੀ ਕਮੀ ਜੋ ਹੈ ਉਹ ਨਹੀਂ ਛੱਡੀ ਜਾਵੇਗੀ। ਪੰਜਾਬ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਸੂਬਾਈ ਸਕੂਲਾਂ ਨੂੰ ਸਰਵੋਤਮ ਬਣਾਉਣ ਦੇ ਲਈ ਰਾਸ਼ਟਰ ਨਿਰਮਾਤਾ ਅਧਿਆਪਕ ਸਰਕਾਰ ਲਈ ਅਹਿਮ ਭੂਮਿਕਾ ਨਿਭਾਉਣਗੇ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਦਾਅਵਾ ਕੀਤਾ ਕਿ ਫਾਜ਼ਿਲਕਾ ਦੇ MR ਕਾਲਜ ਸਮੇਤ ਸਾਰੇ ਸਰਕਾਰੀ ਕਾਲਜਾਂ ਵਿੱਚ ਨਵੇਂ ਕੋਰਸ ਵੀ ਜਲਦ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤੇ ਜਾਣਗੇ, ਜਿਸ ਦੇ ਨਾਲ ਨੌਜਵਾਨਾਂ ਨੂੰ ਉੱਚ ਸਿੱਖਿਆ ਦੇ ਮੌਕੇ ਮਿਲਣਗੇ। ਖੇਡਾਂ ਬਾਰੇ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਦਿਆਂ ਗੁਰਮੀਤ ਮੀਥੇਰ ਨੇ ਕਿਹਾ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਨਾ ਸਿਰਫ ਅੰਤਰਰਾਸ਼ਟਰੀ ਮੁਕਾਬਲਿਆਂ ਵਿੱਚ ਮੈਡਲ ਲਿਆਉਣ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਸਨਮਾਨਿਤ ਕਰੇਗੀ, ਸਗੋਂ ਇਸ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਅਜਿਹਾ ਖੇਡ ਮਾਹੌਲ ਵੀ ਬਣਾਇਆ ਜਾਵੇਗਾ ਤਾਂ ਜੋ ਸਾਡੇ ਨੌਜਵਾਨ ਮੈਡਲ ਜਿੱਤ ਸਕਣ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਐਲਾਨ ਕੀਤਾ ਕਿ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਵੀ ਪਿੰਡਾਂ ਵਿੱਚ ਜ਼ਮੀਨ ਉਪਲਬਧ ਹੋਵੇਗੀ ਘਾਹ ਵਾਲੇ ਖੇਡ ਮੈਦਾਨ ਆਉਣ ਵਾਲੇ 2-3 ਸਾਲਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਰਕਾਰ ਵੱਲੋਂ ਬਣਾਏ ਜਾਣਗੇ। ਤਾਂ ਜਿੱਥੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਧਿਆਪਕਾਂ ਦੀ ਭਰਤੀ ਕਰਨ ਬਾਰੇ ਵੱਡਾ ਐਲਾਨ ਗੁਰਮੀਤ ਮੀਥੇਰ ਵੱਲੋਂ ਕੀਤਾ ਗਿਆ, ਉੱਥੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸ ਦਈਏ ਕਿ ਖੇਡਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਪੰਜਾਬ ਨੂੰ ਇੱਕ ਚੋਟੀ ਦਾ ਸੂਬਾ ਬਣਾਉਣ ਦੇ ਲਈ ਵੀ ਅਹਿਮ ਐਲਾਨ ਜੋ ਹੈ ਗੁਰਮੀਤ ਸਿੰਘ ਮੀਥੇਰ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ। ਪਰੰਤੂ ਹੁਣ ਦੇਖਣਾ ਹੋਵੇਗਾ ਕਿ ਜ਼ਮੀਨੀ ਪੱਧਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਇਹ ਵਾਅਦੇ ਕਦੋਂ ਪੂਰੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਲਗਾਤਾਰ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਕਿ ਜਦੋਂ ਇੱਕ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਸੱਤਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਉਣਾ ਹੁੰਦਾ ਤਾਂ ਉਹ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਬਹੁਤ ਵੱਡੇ ਵੱਡੇ ਵਾਅਦੇ ਕੀਤੇ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਜਾਂ ਫਿਰ ਸੱਤਾ 'ਚ ਆਉਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਤਮਾਮ ਐਲਾਨ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਪਰੰਤੂ ਗਰਾਊਂਡ ਰਿਐਲਿਟੀਜ਼ ਦੀ ਕੁਝ ਹੋਰ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਪਰ ਹੁਣ ਦੇਖਣਾ ਹੋਵੇਗਾ ਕਿ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਤੋਂ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਉਮੀਦਾਂ ਨੇ, ਇਹ ਉਮੀਦਾਂ ਕਦੋਂ ਪੂਰੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ ਇਹ ਦੇਖਣਾ ਆਪਣੇ ਆਪ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਾਫੀ ਦਿਲਚਸਪ ਹੋਵੇਗਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਐਲਾਨ ਵੱਡੇ ਵੱਡੇ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਕਰ ਦਿੱਤੇ ਗਏ ਨੇ। ਇਸ ਵਕਤ ਦੀ ਵੱਡੀ ਖਬਰ ਪੰਜਾਬ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਨਾਲ ਸੰਬੰਧਿਤ ਸਾਹਮਣੇ ਆ ਰਹੀ ਹੈ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸ ਦਈਏ ਕਿ ਜਦੋਂ ਤੋਂ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਆਈ ਹੈ ਉਦੋਂ ਬਾਅਦ ਲਗਾਤਾਰ ਇੱਕ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇੱਕ ਵੱਡੇ ਐਲਾਨ ਜੋ ਨੇ CM ਭਗਵੰਤ ਮਾਨ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਕੀਤੇ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ। ਜੇਕਰ ਹਾਲ ਹੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਐਲਾਨ ਦੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਜਾਵੇ ਤਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸ ਦਈਏ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੇ 25,000 ਨੌਕਰੀਆਂ ਦਾ ਐਲਾਨ ਕੀਤਾ ਸੀ ਅਤੇ ਜਿਸ ਦੇ ਤਹਿਤ ਹੁਣ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸ ਦਈਏ ਕਿ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਭਗਵੰਤ ਮਾਨ ਸਰਕਾਰ ਅਧਿਆਪਕਾਂ ਨੂੰ ਵੱਡਾ ਤੋਹਫ਼ਾ ਦੇਣ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ। ਅਧਿਆਪਕਾਂ ਦੀਆਂ ਨਵੀਆਂ ਪੋਸਟਾਂ ਖੁੱਲ੍ਹਣ ਜਾ ਰਹੀਆਂ ਨੇ। ਦੱਸ ਦਈਏ ਕਿ 10,500 ਅਧਿਆਪਕਾਂ ਦੀ ਨਵੀਂ ਭਰਤੀ ਜੋ ਹੈ ਉਹ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਜੋ ਹੈ ਉਹ ਕਰਨ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ। ਹਾਲਾਂਕਿ ਇਸ ਦੇ ਬਾਰੇ ਵੱਡਾ ਦਾਅਵਾ ਜੋ ਹੈ ਉਹ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਸਿੱਖਿਆ ਮੰਤਰੀ ਗੁਰਮੀਤ ਸਿੰਘ ਮੀਥੇਰ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਕੀਤਾ ਗਿਆ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸ ਦਈਏ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਖੁਦ ਕਿਹਾ ਕਿ 10,500 ਅਧਿਆਪਕਾਂ ਦੀ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਲਦ ਭਰਤੀ ਹੋਣ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ। ਦੱਸ ਦਈਏ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਿੱਖਿਆ ਦੇ ਢਾਂਚੇ ਨੂੰ ਬਿਹਤਰੀਨ ਬਣਾਉਣ ਦੇ ਲਈ ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ ਅਧਿਆਪਕਾਂ ਦੀ ਭਰਤੀ ਕਰਨੀ ਲਾਜ਼ਮੀ ਹੈ। ਇਸ ਤੋਂ ਬਿਨਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕਹਿਣਾ ਹੈ ਕਿ ਸਿੱਖਿਆ ਢਾਂਚੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੁਧਾਰ ਜੋ ਹੈ ਉਹ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦਾ ਤਾਂ 10,500 ਅਧਿਆਪਕਾਂ ਦੀ ਨਵੀਂ ਭਰਤੀ ਜੋ ਹੈ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਕਰਨ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ। ਹਾਲਾਂਕਿ ਜੇਕਰ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਜਾਵੇ ਬਰਨਾਲਾ ਦੀ ਤਾਂ ਬਰਨਾਲਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ETT ਅਧਿਆਪਕਾਂ ਦਾ ਲਗਾਤਾਰ ਧਰਨਾ ਜੋ ਹੈ ਉਹ ਸਿੱਖਿਆ ਮੰਤਰੀ ਦੇ ਘਰ ਦੇ ਬਾਹਰ ਜਾਰੀ ਹੈ। ਹਾਲਾਂਕਿ ਬੀਤੇ ਦਿਨਾਂ ਗੱਲ ਵੀ ਹੋਈ ਸੀ ਪਰੰਤੂ ETT ਅਧਿਆਪਕ ਆਪਣੀਆਂ ਵੱਖ ਵੱਖ ਮੰਗਾਂ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਸਿੱਖਿਆ ਮੰਤਰੀ ਦੇ ਘਰ ਦੇ ਬਾਹਰ ਡਟੇ ਹੋਏ ਨੇ। ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕਹਿਣਾ ਹੈ ਕਿ ਜਦੋਂ ਤੱਕ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਮੰਗਾਂ ਪੂਰੀਆਂ ਨਹੀਂ ਹੋ ਜਾਂਦੀਆਂ ਉਦੋਂ ਤੱਕ ਉਹ ਇੱਥੋਂ ਨਹੀਂ ਹਿੱਲਣਗੇ। ਤਾਂ ਦੂਜੇ ਪਾਸੇ 10,500 ਅਧਿਆਪਕਾਂ ਦੀ ਨਵੀਂ ਭਰਤੀ ਜੋ ਹੈ ਉਹ ਪੰਜਾਬ ਸਰਕਾਰ ਖੋਲ੍ਹਣ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ। ਹਾਲਾਂਕਿ ਜੇਕਰ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਜਾਵੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਸਿੱਖਿਆ ਮੰਤਰੀ ਗੁਰਮੀਤ ਸਿੰਘ ਮੀਥੇਰ ਵੱਲੋਂ ਅਧਿਆਪਕਾਂ ਸੰਬੰਧੀ ਇਹ ਵੱਡਾ ਐਲਾਨ ਜੋ ਹੈ ਉਹ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਪੰਜਾਬ ਵਿੱਚ ਜਲਦੀ ਹੀ 10,500 ਅਧਿਆਪਕਾਂ ਦੀ ਭਰਤੀ ਕੀਤੀ ਜਾਵੇਗੀ। ਨਵੀਂ ਭਰਤੀ ਕਰਕੇ ਅਧਿਆਪਕਾਂ ਦੀ ਘਾਟ ਨੂੰ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੂਰਾ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇਗਾ। ਇਸ ਨਾਲ ਨੌਜਵਾਨਾਂ ਲਈ ਰੁਜ਼ਗਾਰ ਦੇ ਮੌਕੇ ਵੀ ਵਧਣਗੇ। ਦੱਸ ਦਈਏ ਕਿ ਫਾਜ਼ਿਲਕਾ ਪਹੁੰਚੇ ਸਿੱਖਿਆ ਮੰਤਰੀ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਸੂਬੇ ਨੂੰ ਸਿੱਖਿਆ ਅਤੇ ਖੇਡਾਂ ਦੋਵਾਂ ਖੇਤਰਾਂ 'ਚ ਦੇਸ਼ ਦਾ ਚੋਟੀ ਦਾ ਸੂਬਾ ਬਣਾਇਆ ਜਾਵੇਗਾ। ਅਧਿਆਪਕਾਂ ਦੇ ਸਮਰਪਣ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਵੀ ਕਮੀ ਜੋ ਹੈ ਉਹ ਨਹੀਂ ਛੱਡੀ ਜਾਵੇਗੀ। ਪੰਜਾਬ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਸੂਬਾਈ ਸਕੂਲਾਂ ਨੂੰ ਸਰਵੋਤਮ ਬਣਾਉਣ ਦੇ ਲਈ ਰਾਸ਼ਟਰ ਨਿਰਮਾਤਾ ਅਧਿਆਪਕ ਸਰਕਾਰ ਲਈ ਅਹਿਮ ਭੂਮਿਕਾ ਨਿਭਾਉਣਗੇ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਦਾਅਵਾ ਕੀਤਾ ਕਿ ਫਾਜ਼ਿਲਕਾ ਦੇ MR ਕਾਲਜ
समेत सारे सरकारी कॉलेजों में नवे कोर्स भी जल्द शुरू किए जाएंगे, जिस दे नाल नौजवानों को उच्च सिक्ख्या के मौके मिलेंगे। खेडों बारे गलबात करदे गुरमीत मीथेयर ने कहा उन्हां दी सरकार ना सिर्फ अंतरराष्ट्रीय मुकाबलों में मैडल लियाउण वालियां नूं सन्मानित करेगी, सगों इस दे नाल ही अजिहा खेड माहौल भी बनाया जाएगा ता जो साडे नौजवान मैडल जित सकन। उन्होंने ऐलान किया कि जिन्हां भी पिंडां विच जमीन उपलब्ध होवेगी घाह वाले खेड मैदान आने वाले 2-3 सालों के सरकार वालों बनाए जाएंगे। तो जिथे पंजाब दे विच अध्यापकों की भर्ती करन बारे वड्डा ऐलान गुरमीत मीथेयर वालों किया गया, उत्थे तुहानूं दस दईए कि खेडां दे विच भी पंजाब नूं एक चोटी का सूबा बनाउण दे लई भी अहम ऐलान जो है गुरमीत सिंह मीथेयर दे वालों कर दिता गया। परंतु हुण देखना होवेगा कि जमीनी पद्धर दे उत्ते ये वादे कदों पूरे होंदे ने, क्योंकि लगातार कहा जाता है कि जदों एक सरकार ने सत्ता दे विच आउणा हुंदा है तां उह तों पहलां बहुत वड्डे वड्डे वादे किए जाते हैं या फिर सत्ता च आउण तों बाद तमाम ऐलान हो जाते हैं, परंतु ग्राउंड रियलिटीज़ दी कुछ होर हुंदी है। पर हुण देखना होगा कि पंजाब दे विच आम आदमी पार्टी तो पंजाब दे लोकां नूं बहुत उम्मीदां ने, ये उम्मीदां कदों पूरियां हुंदियां ने यह देखना अपने आप दे विच काफ़ी दिलचस्प होगा, क्योंकि ऐलान वड्डे वड्डे आम आदमी पार्टी दे वल्लों कर दिते गए ने। इस वक्त की वड्डी खबर पंजाब सरकार दे नाल संबंधित सामने आ रही है। तुहानूं दस दईए कि जदों तो पंजाब दे विच आम आदमी पार्टी की सरकार आई है उदों बाद लगातार एक तो बाद एक वड्डे ऐलान जो ने सीएम भगवंत मान दे वल्लों किए जा रहे ने। जेकर हाल ही दे विच सब तो पहले ऐलान की गल की जाए तो तुहानूं दस दईए कि उन्होंने 25,000 नौकरियों का ऐलान किया, जिस दे तहत हुण तुहानूं दस दईए कि पंजाब दे विच भगवंत मान सरकार अध्यापकों नूं वड्डा तोहफा देण जा रही है। अध्यापकों दीआं नवीआं पोस्टां खुलण जा रहीआं ने। दस दईए कि 10,500 अध्यापकों की नवीं भर्ती जो है वह पंजाब दे विच आम आदमी पार्टी की सरकार जो है वह करन जा रही है। हालांकि इस दे बारे वड्डा दावा जो है वह पंजाब दे सिक्ख्या मंत्री गुरमीत सिंह मीथेयर दे वल्लों किया गया। तुहानूं दस दईए कि उन्होंने खुद कहा कि 10,500 अध्यापकों की पंजाब दे विच जल्द भर्ती हो जा रही है। दस दईए उन्होंने कहा कि पंजाब दे विच सिक्ख्या दे ढांचे नूं बेहतरीन बनाउण दे लई वध तों वध अध्यापकों की भर्ती करनी लाजमी है, इस तों बिना उन्हां दा कहना है कि सिक्ख्या ढांचे दे विच सुधार जो है वह नहीं हो सकता। तो 10,500 अध्यापकों की नवी भर्ती जो है पंजाब दे विच आम आदमी पार्टी की सरकार करन जा रही है। हालांकि जेकर गल की जाए बरनाला की तो बरनाला दे विच ETT अध्यापकों का लगातार धरना जो है वह सिक्ख्या मंत्री के घर के बाहर जारी है। हालांकि बीते दिन गल भी हुई सी, परंतु ETT अध्यापक अपन वक्वक मंगां नूं लैके सिक्ख्या मंत्री दे घर दे बाहर डटे होए ने। उन्हां दा कहना है कि जदों तक उन्हां दीआं मंगां पूरियां नहीं हो जांदियां उदों तक वह इत्थों नहीं हिलणगे। तां दूजे पासे 10,500 अध्यापकों की नवी भर्ती जो है वह पंजाब सरकार खोलण जा रही है। हालांकि जेकर गल की जाए पंजाब दे सिक्ख्या मंत्री गुरमीत सिंह मीथेयर वालों अध्यापकों संबंधी यह वड्डा ऐलान जो है वह कर दिता गया। उन्होंने कहा है कि पंजाब विच जल्दी ही 10,500 अध्यापकों की भर्ती की जाएगी, नवी भर्ती करके अध्यापकों की घाट में पंजाब दे विच पूरा किया जाएगा। इस नाल नौजवानों लिए रुजगार के मौके भी वधणगे। दस दिए कि फाजिलका पहुंचे सिक्ख्या मंत्री ने कहा कि सूबे नूं सिक्ख्या अते खेडां दोवां खेत्रां च देश दा चोटी दा सूबा बनाया जाएगा। अध्यापकों के समर्पण में कोई भी कमी जो है वह नहीं छड्डी जाएगी। पंजाब सरकार के सूबाई स्कूलों नूं सर्वोत्तम बनाउण दे लई राष्ट्र निर्माता अध्यापक सरकार लई अहम भूमिका निभाउणगे। उन्होंने दावा किया कि फाजिलका के MR कॉलेज समेत सारे सरकारी कॉलेजों में नवे कोर्स भी जल्द शुरू किए जाएंगे, जिस दे नाल नौजवानों नूं उच्च सिक्ख्या के मौके मिलेंगे। खेडों बारे गलबात करदे गुरमीत मीथेयर ने कहा उन्हां दी सरकार ना सिर्फ अंतरराष्ट्रीय मुकाबलों में मैडल लियाउण वालियां नूं सन्मानित करेगी, सगों इस दे नाल ही अजिहा खेड माहौल भी बनाया जाएगा ता जो साडे नौजवान मैडल जित सकन। उन्होंने ऐलान किया कि जिन्हां भी पिंडां विच जमीन उपलब्ध होवेगी घाह वाले खेड मैदान आने वाले 2-3 सालों के सरकार वालों बनाए जाएंगे। तो जिथे पंजाब दे विच अध्यापकों की भर्ती करन बारे वड्डा ऐलान गुरमीत मीथेयर वालों किया गया, उत्थे तुहानूं दस दईए कि खेडों दे विच भी पंजाब नूं एक चोटी का सूबा बनाउण दे लई भी अहम ऐलान जो है गुरमीत सिंह मीथेयर दे वालों कर दिता गया। परंतु हुण देखना होवेगा कि जमीनी पद्धर दे उत्ते ये वादे
कदों पूरे होंगे ने, क्योंकि लगातार कहा जाता है कि जो एक सरकार ने सत्ता दे विच आना होंगे तो उस तो पहला बहुत वड्डे वड्डे वादे किए जाते हैं या फिर सत्ता च आने तो बाद तमाम ऐलान हो जाते हैं, परंतु ग्राउंड रियलिटीज़ की कुछ होर होंगी है। पर हुण देखना होगा कि पंजाब दे विच आम आदमी पार्टी तो पंजाब दे लोगों को बहुत उम्मीदा ने, ये उम्मीदा कदों पूरियां होंदियां ने ये देखना अपने आप दे विच काफ़ी दिलचस्प होगा, क्योंकि ऐलान वड्डे वड्डे आम आदमी पार्टी के वलों कर दिए गए ने। इस वक्त की वड्डी खबर पंजाब सरकार दे नाल संबंधित सामने आ रही है। तुहानू दस दिए कि जदों तो पंजाब दे विच आम आदमी पार्टी की सरकार आई है उदों बाद लगातार एक तो बाद एक वड्डे ऐलान जो ने सीएम भगवंत मान दे वलों किए जा रहे ने। जेकर हाल ही दे विच सब तो पहले ऐलान की गल की जाए तो तुहानू दस दिए कि उन्होंने 25,000 नौकरियों का ऐलान किया सी, ते जिस दे तहत हुण तुहानू दस दिए कि पंजाब दे विच भगवंत मान सरकार अध्यापकों नू वड्डा तोहफा देने जा रही है। अध्यापकों दीयां नवीं पोस्टां खुलण जा रही ने, दस दिए कि 10,500 अध्यापकों की नवी भर्ती जो है वह पंजाब दे विच आम आदमी पार्टी की सरकार जो है वह करन जा रही है। हालांकि इस दे बारे वड्डा दावा जो है वह पंजाब दे सिक्ख्या मंत्री गुरमीत सिंह मीथेर दे वल्लों किया गया। तुहानू दस दिए कि उन्होंने खुद कहा कि 10,500 अध्यापकों की पंजाब दे विच जल्द भर्ती हो जा रही है। दस दिए उन्होंने कहा कि पंजाब दे विच सिक्ख्या दे ढांचे को बेहतरीन बनाने के लिए वध तो वध अध्यापकों की भर्ती करनी लाजमी है। इस तो बिना उन्होंने कहना है कि सिक्ख्या ढांचे के विच सुधार जो है वह नहीं हो सकता। तो 10,500 अध्यापकों की नवी भर्ती जो है पंजाब दे विच आम आदमी पार्टी की सरकार करन जा रही है। हालांकि जेकर गल की जाए बरनाला की तो बरनाला दे विच ETT अध्यापकों का लगातार धरना जो है वह सिक्ख्या मंत्री के घर के बाहर जारी है। हालांकि बीते दिन गल भी हुई सी, परंतु ETT अध्यापक अपनी वक्वक मंगा नू लेके सिक्ख्या मंत्री दे घर दे बाहर डटे हुए ने। उन्हां दा कहना है कि जदों तक उन्हां दीयां मंगां पूरियां नहीं हो जांदियां उदों तक वह इत्थों नहीं हिलणगे। तां दूजे पासे 10,500 अध्यापकों की नवी भर्ती जो है वह पंजाब सरकार खोलण जा रही है। हालांकि जेकर गल की जाए पंजाब दे सिक्ख्या मंत्री गुरमीत सिंह मीथेर वालों अध्यापकों संबंधी यह वड्डा ऐलान जो है वह कर दिता गया। उन्होंने कहा है कि पंजाब विच जल्दी ही 10,500 अध्यापकों की भर्ती की जाएगी, नवी भर्ती करके अध्यापकों की घाट नूं पंजाब दे विच पूरा किया जाएगा। इस नाल नौजवानों लई रुजगार के मौके भी वधणगे। दस दिए कि फाजिलका पहुँचे सिक्ख्या मंत्री ने कहा कि सूबे नूं सिक्ख्या अते खेडां दोवां खेत्रां च देश दा चोटी दा सूबा बनाया जाएगा। अध्यापकों के समर्पण में कोई भी कमी जो है वह नहीं छड्डी जाएगी। पंजाब सरकार के सूबाई स्कूलों सर्वोत्तम बनाउण दे लई राष्ट्र निर्माता अध्यापक सरकार की अहम भूमिका निभाउणगे। उन्होंने दावा किया कि फाजिलका के MR कॉलेज समेत सारे सरकारी कॉलेजों में नवे कोर्स भी जल्द शुरू किए जाएंगे, जिस दे नाल नौजवानों नू उच्च सिक्ख्या के मौके मिलेंगे। खेडा बारे गलबात करदे गुरमीत मीथेर ने कहा उन्होंने सरकार ना सिर्फ अंतरराष्ट्रीय मुकाबलों में मैडल लियाने वाले सम्मानित करेगी, सगों इस दे नाल ही अजिहा खेड माहौल भी बनाया जाएगा ता जो साडे नौजवान मैडल जित सकन। उन्होंने ऐलान किया कि जिन्हों भी पिंड जमीन उपलब्ध होगी घा वाले खेड मैदान आने वाले 2-3 साल सरकार वालों बनाए जाएंगे। तो जिथे पंजाब दे विच अध्यापकों की भर्ती करन बारे वड्डा ऐलान गुरमीत मीथेर वालों किया गया, उत्थे तुहानू दस दिए कि खेडां दे विच भी पंजाब नू एक चोटी का सूबा बनाउण दे लई भी अहम ऐलान जो है गुरमीत सिंह मीथेर दे वालों कर दिता गया। परंतु हुण देखना होगा कि जमीनी पद्धर दे उत्ते ये वादे कदों पूरे होंगे ने, क्योंकि लगातार कहा जाता है कि जो एक सरकार ने सत्ता दे विच आना होंगे तो उस तो पहला बहुत वड्डे वड्डे वादे किए जाते हैं या फिर सत्ता च आने तो बाद तमाम ऐलान हो जाते हैं, परंतु ग्राउंड रियलिटीज़ की कुछ होर होंगी है। पर हुण देखना होगा कि पंजाब दे विच आम आदमी पार्टी तो पंजाब दे लोगों को बहुत उम्मीदा ने, ये उम्मीदा कदों पूरियां होंदियां ने ये देखना अपने आप दे विच काफ़ी दिलचस्प होगा, क्योंकि ऐलान वड्डे वड्डे आम आदमी पार्टी के वलों कर दिए गए ने। इस वक्त की वड्डी खबर पंजाब सरकार दे नाल संबंधित सामने आ रही है। तुहानू दस दिए कि जदों तो पंजाब दे विच आम आदमी पार्टी की सरकार आई है उदों बाद लगातार एक तो बाद एक वड्डे ऐलान जो ने सीएम भगवंत मान दे वलों किए जा रहे ने। जेकर हाल ही दे विच सब तो पहले ऐलान की गल की जाए तो तुहानू दस दिए कि उन्होंने 25,000 नौकरियों का ऐलान किया सी, ते जिस दे तहत हुण तुहानू दस दिए कि पंजाब दे विच भगवंत मान सरकार अध्यापकों नू वड्डा
तोहफा देने जा रही है। अध्यापकों दी नवीं पोस्टा खुलन जा रही ने, दस दिए कि 10,500 अध्यापकों की नवी भर्ती जो है वो पंजाब दे विच आम आदमी पार्टी की सरकार जो है वह कर जा रही है। हालांकि इस दे बारे वड्डा दावा जो है वो पंजाब दे सिक्ख्या मंत्री गुरमीत सिंह मीथेर दे वल्लों किया गया। तुहानू दस दिए कि उन्होंने खुद कहा कि 10,500 अध्यापकों की पंजाब दे विच जल्द भर्ती हो जा रही है। दस दिए उन्होंने कहा कि पंजाब दे विच सिक्ख्या दे ढांचे को बेहतरीन बनाने के लिए वध तो वध अध्यापकों की भर्ती करनी लाजमी है। इस तो बिना उन्हों का कहना है कि सिक्ख्या ढांचे के विच सुधार जो है वह नहीं हो सकता। तो 10,500 अध्यापकों की नवी भर्ती जो है पंजाब दे विच आम आदमी पार्टी की सरकार करन जा रही है। हालांकि जेकर गल की जाए बरनाला की, तो बरनाला दे विच ETT अध्यापकों का लगातार धरना जो है वह सिक्ख्या मंत्री के घर के बाहर जारी है। हालांकि बीते दिन गल भी हुई सी, परंतु ETT अध्यापक अपनी वक्वक मंगा नू लेके सिक्ख्या मंत्री दे घर दे बाहर डटे हुए ने। उन्हां दा कहना है कि जदों तक उन्हां दीआं मंगां पूरियां नहीं हो जांदियां उदों तक वह इतों नहीं हिलणगे। तां दूजे पासे 10,500 अध्यापकों की नवीं भर्ती जो है वह पंजाब सरकार खोलण जा रही है। हालांकि जेकर गल की जाए पंजाब दे सिक्ख्या मंत्री गुरमीत सिंह मीथेर वालों अध्यापकों संबंधी एक वड्डा ऐलान जो है वह कर दिता गया। उन्होंने कहा है कि पंजाब विच जल्दी ही 10,500 अध्यापकों की भर्ती की जाएगी। भर्ती करके अध्यापकों की घाट में पंजाब दे विच पूरा किया जाएगा। इस नाल नौजवानों लिए रुजगार के मौके भी वधणगे। दस दिए कि फाजिलका पहुंचे सिक्ख्या मंत्री ने कहा कि सूबे नू सिक्ख्या अते खेडां दोवां खेत्रां च देश दा चोटी दा सूबा बनाया जाएगा। अध्यापकों के समर्पण में कोई भी कमी जो है वह नहीं छड्डी जाएगी। पंजाब सरकार के सूबाई स्कूलों नू सर्वोत्तम बनाउण दे लई राष्ट्र निर्माता अध्यापक सरकार की अहम भूमिका निभाउणगे। उन्होंने दावा किया कि फाजिलका के MR कॉलेज समेत सारे सरकारी कॉलेजों में नवे कोर्स भी जल्द शुरू किए जाएंगे, जिस दे नाल नौजवानों को उच्च सिक्ख्या के मौके मिलेंगे। खेडा बारे गलबात करदे गुरमीत मीथेर ने कहा उन्होंने सरकार ना सिर्फ अंतरराष्ट्रीय मुकाबलों में मैडल लियाउण वालों सम्मानित करेगी, सगों इस दे नाल ही अजिहा खेड माहौल भी बनाया जाएगा ता जो साडे नौजवान मैडल जित सकन। उन्होंने ऐलान किया कि जिन्हों भी पिंडों में जमीन उपलब्ध होगी घा वाले खेड मैदान आने वाले 2-3 सालों के सरकार वालों बनाए जाएंगे। तो जिथे पंजाब दे विच अध्यापकों की भर्ती करन बारे वड्डा ऐलान गुरमीत मीथेर वालों किया गया, उत्थे तो दस दिए कि खेडां दे विच भी पंजाब नू एक चोटी का सूबा बनाउण दे लई भी अहम ऐलान जो है गुरमीत सिंह मीथेर दे वालों कर दिता गया। परंतु हुण देखना होगा कि जमीनी पद्धर दे उत्ते ये वादे कदों पूरे होंदे ने, क्योंकि लगातार कहा जाता है कि जो एक सरकार ने सत्ता दे विच आउणा हुंदा है तां उह तों पहलां बहुत वड्डे वड्डे वादे किए जाते हैं, या फिर सत्ता च आउण तों बाद तमाम ऐलान हो जाते हैं, परंतु ग्राउंड रियलिटीज़ की कुछ होर हुंदी है। पर हुण देखना होगा कि पंजाब दे विच आम आदमी पार्टी तो पंजाब दे लोकां नूं बहुत उम्मीदां ने, ये उम्मीदां कदों पूरियां हुंदियां ने यह देखना अपने आप दे विच काफ़ी दिलचस्प होगा, क्योंकि ऐलान वड्डे वड्डे आम आदमी पार्टी दे वल्लों कर दिते गए ने। इस वक्त की वड्डी खबर पंजाब सरकार दे नाल संबंधित सामने आ रही है। तुहानू दस दिए कि जदों तो पंजाब दे विच आम आदमी पार्टी की सरकार आई है उदों बाद लगातार एक तो बाद एक वड्डे ऐलान जो ने CM भगवंत मान दे वल्लों किए जा रहे हैं। जेकर हाल ही दे विच सब तो पहले ऐलान की गल की जाए तो तुहानू दस दिए कि उन्होंने 25,000 नौकरियां का ऐलान किया, जिस दे तहत हुण तुहानू दस दिए कि पंजाब दे विच भगवंत मान सरकार अध्यापकों नू वड्डा तोहफा देने जा रही है। अध्यापकों दीआं नवीआं पोस्टां खुलण जा रही ने, दस दिए कि 10,500 अध्यापकों की नवी भर्ती जो है वह पंजाब दे विच आम आदमी पार्टी की सरकार जो है वह कर जा रही है। हालांकि इस दे बारे वड्डा दावा जो है वह पंजाब दे सिक्ख्या मंत्री गुरमीत सिंह मीथेर दे वल्लों किया गया। तुहानू दस दिए कि उन्होंने खुद कहा कि 10,500 अध्यापकों की पंजाब दे विच जल्द भर्ती हो जा रही है। दस दिए उन्होंने कहा कि पंजाब दे विच सिक्ख्या दे ढांचे को बेहतरीन बनाने के लिए वध तो वध अध्यापकों की भर्ती करनी लाजमी है। इस तो बिना उन्होंने कहना है कि सिक्ख्या ढांचे के विच सुधार जो है वह नहीं हो सकता। तो 10,500 अध्यापकों की नवी भर्ती जो है पंजाब दे विच आम आदमी पार्टी की सरकार करन जा रही है। हालांकि जेकर गल की जाए बरनाला की, तो बरनाला दे विच ETT अध्यापकों का लगातार धरना जो है वह सिक्ख्या मंत्री के घर के बाहर जारी है। हालांकि बीते दिन गल भी हुई सी, परंतु ETT अध्यापक अपनी
ਵੱਖ-ਵੱਖ ਮੰਗਾਂ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਸਿੱਖਿਆ ਮੰਤਰੀ ਦੇ ਘਰ ਦੇ ਬਾਹਰ ਡਟੇ ਹੋਏ ਨੇ। ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕਹਿਣਾ ਹੈ ਕਿ ਜਦੋਂ ਤੱਕ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਮੰਗਾਂ ਪੂਰੀਆਂ ਨਹੀਂ ਹੋ ਜਾਂਦੀਆਂ ਉਦੋਂ ਤੱਕ ਉਹ ਇੱਥੋਂ ਨਹੀਂ ਹਿੱਲਣਗੇ। ਤਾਂ ਦੂਜੇ ਪਾਸੇ 10,500 ਅਧਿਆਪਕਾਂ ਦੀ ਨਵੀਂ ਭਰਤੀ ਜੋ ਹੈ ਉਹ ਪੰਜਾਬ ਸਰਕਾਰ ਖੋਲ੍ਹਣ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ। ਹਾਲਾਂਕਿ ਜੇਕਰ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਜਾਵੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਸਿੱਖਿਆ ਮੰਤਰੀ ਗੁਰਮੀਤ ਸਿੰਘ ਮੀਥੇਰ ਵੱਲੋਂ ਅਧਿਆਪਕਾਂ ਸੰਬੰਧੀ ਇਹ ਵੱਡਾ ਐਲਾਨ ਜੋ ਹੈ ਉਹ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਪੰਜਾਬ ਵਿੱਚ ਜਲਦੀ ਹੀ 10,500 ਅਧਿਆਪਕਾਂ ਦੀ ਭਰਤੀ ਕੀਤੀ ਜਾਵੇਗੀ। ਨਵੀਂ ਭਰਤੀ ਕਰਕੇ ਅਧਿਆਪਕਾਂ ਦੀ ਘਾਟ ਨੂੰ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੂਰਾ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇਗਾ। ਇਸ ਨਾਲ ਨੌਜਵਾਨਾਂ ਲਈ ਰੁਜ਼ਗਾਰ ਦੇ ਮੌਕੇ ਵੀ ਵਧਣਗੇ। ਦੱਸ ਦਈਏ ਕਿ ਫਾਜ਼ਿਲਕਾ ਪਹੁੰਚੇ ਸਿੱਖਿਆ ਮੰਤਰੀ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਸੂਬੇ ਨੂੰ ਸਿੱਖਿਆ ਅਤੇ ਖੇਡਾਂ ਦੋਵਾਂ ਖੇਤਰਾਂ 'ਚ ਦੇਸ਼ ਦਾ ਚੋਟੀ ਦਾ ਸੂਬਾ ਬਣਾਇਆ ਜਾਵੇਗਾ। ਅਧਿਆਪਕਾਂ ਦੇ ਸਮਰਪਣ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਵੀ ਕਮੀ ਜੋ ਹੈ ਉਹ ਨਹੀਂ ਛੱਡੀ ਜਾਵੇਗੀ। ਪੰਜਾਬ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਸੂਬਾਈ ਸਕੂਲਾਂ ਨੂੰ ਸਰਵੋਤਮ ਬਣਾਉਣ ਦੇ ਲਈ ਰਾਸ਼ਟਰ ਨਿਰਮਾਤਾ ਅਧਿਆਪਕ ਸਰਕਾਰ ਲਈ ਅਹਿਮ ਭੂਮਿਕਾ ਨਿਭਾਉਣਗੇ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਦਾਅਵਾ ਕੀਤਾ ਕਿ ਫਾਜ਼ਿਲਕਾ ਦੇ MR ਕਾਲਜ ਸਮੇਤ ਸਾਰੇ ਸਰਕਾਰੀ ਕਾਲਜਾਂ ਵਿੱਚ ਨਵੇਂ ਕੋਰਸ ਵੀ ਜਲਦ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤੇ ਜਾਣਗੇ, ਜਿਸ ਦੇ ਨਾਲ ਨੌਜਵਾਨਾਂ ਨੂੰ ਉੱਚ ਸਿੱਖਿਆ ਦੇ ਮੌਕੇ ਮਿਲਣਗੇ। ਖੇਡਾਂ ਬਾਰੇ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਦਿਆਂ ਗੁਰਮੀਤ ਮੀਥੇਰ ਨੇ ਕਿਹਾ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਨਾ ਸਿਰਫ ਅੰਤਰਰਾਸ਼ਟਰੀ ਮੁਕਾਬਲਿਆਂ ਵਿੱਚ ਮੈਡਲ ਲਿਆਉਣ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਸਨਮਾਨਿਤ ਕਰੇਗੀ, ਸਗੋਂ ਇਸ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਅਜਿਹਾ ਖੇਡ ਮਾਹੌਲ ਵੀ ਬਣਾਇਆ ਜਾਵੇਗਾ ਤਾਂ ਜੋ ਸਾਡੇ ਨੌਜਵਾਨ ਮੈਡਲ ਜਿੱਤ ਸਕਣ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਐਲਾਨ ਕੀਤਾ ਕਿ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਵੀ ਪਿੰਡਾਂ ਵਿੱਚ ਜ਼ਮੀਨ ਉਪਲਬਧ ਹੋਵੇਗੀ ਘਾਹ ਵਾਲੇ ਖੇਡ ਮੈਦਾਨ ਆਉਣ ਵਾਲੇ 2-3 ਸਾਲਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਰਕਾਰ ਵੱਲੋਂ ਬਣਾਏ ਜਾਣਗੇ। ਤਾਂ ਜਿੱਥੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਧਿਆਪਕਾਂ ਦੀ ਭਰਤੀ ਕਰਨ ਬਾਰੇ ਵੱਡਾ ਐਲਾਨ ਗੁਰਮੀਤ ਮੀਥੇਰ ਵੱਲੋਂ ਕੀਤਾ ਗਿਆ, ਉੱਥੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸ ਦਈਏ ਕਿ ਖੇਡਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਪੰਜਾਬ ਨੂੰ ਇੱਕ ਚੋਟੀ ਦਾ ਸੂਬਾ ਬਣਾਉਣ ਦੇ ਲਈ ਵੀ ਅਹਿਮ ਐਲਾਨ ਜੋ ਹੈ ਗੁਰਮੀਤ ਸਿੰਘ ਮੀਥੇਰ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ। ਪਰੰਤੂ ਹੁਣ ਦੇਖਣਾ ਹੋਵੇਗਾ ਕਿ ਜ਼ਮੀਨੀ ਪੱਧਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਇਹ ਵਾਅਦੇ ਕਦੋਂ ਪੂਰੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਲਗਾਤਾਰ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਕਿ ਜਦੋਂ ਇੱਕ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਸੱਤਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਉਣਾ ਹੁੰਦਾ ਤਾਂ ਉਹ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਬਹੁਤ ਵੱਡੇ ਵੱਡੇ ਵਾਅਦੇ ਕੀਤੇ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਜਾਂ ਫਿਰ ਸੱਤਾ 'ਚ ਆਉਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਤਮਾਮ ਐਲਾਨ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਪਰੰਤੂ ਗਰਾਊਂਡ ਰਿਐਲਿਟੀਜ਼ ਦੀ ਕੁਝ ਹੋਰ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਪਰ ਹੁਣ ਦੇਖਣਾ ਹੋਵੇਗਾ ਕਿ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਤੋਂ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਉਮੀਦਾਂ ਨੇ, ਇਹ ਉਮੀਦਾਂ ਕਦੋਂ ਪੂਰੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ ਇਹ ਦੇਖਣਾ ਆਪਣੇ ਆਪ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਾਫੀ ਦਿਲਚਸਪ ਹੋਵੇਗਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਐਲਾਨ ਵੱਡੇ ਵੱਡੇ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਕਰ ਦਿੱਤੇ ਗਏ ਨੇ। ਇਸ ਵਕਤ ਦੀ ਵੱਡੀ ਖਬਰ ਪੰਜਾਬ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਨਾਲ ਸੰਬੰਧਿਤ ਸਾਹਮਣੇ ਆ ਰਹੀ ਹੈ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸ ਦਈਏ ਕਿ ਜਦੋਂ ਤੋਂ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਆਈ ਹੈ ਉਦੋਂ ਬਾਅਦ ਲਗਾਤਾਰ ਇੱਕ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇੱਕ ਵੱਡੇ ਐਲਾਨ ਜੋ ਨੇ CM ਭਗਵੰਤ ਮਾਨ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਕੀਤੇ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ। ਜੇਕਰ ਹਾਲ ਹੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਐਲਾਨ ਦੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਜਾਵੇ ਤਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸ ਦਈਏ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੇ 25,000 ਨੌਕਰੀਆਂ ਦਾ ਐਲਾਨ ਕੀਤਾ ਸੀ ਅਤੇ ਜਿਸ ਦੇ ਤਹਿਤ ਹੁਣ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸ ਦਈਏ ਕਿ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਭਗਵੰਤ ਮਾਨ ਸਰਕਾਰ ਅਧਿਆਪਕਾਂ ਨੂੰ ਵੱਡਾ ਤੋਹਫ਼ਾ ਦੇਣ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ। ਅਧਿਆਪਕਾਂ ਦੀਆਂ ਨਵੀਆਂ ਪੋਸਟਾਂ ਖੁੱਲ੍ਹਣ ਜਾ ਰਹੀਆਂ ਨੇ। ਦੱਸ ਦਈਏ ਕਿ 10,500 ਅਧਿਆਪਕਾਂ ਦੀ ਨਵੀਂ ਭਰਤੀ ਜੋ ਹੈ ਉਹ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਜੋ ਹੈ ਉਹ ਕਰਨ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ। ਹਾਲਾਂਕਿ ਇਸ ਦੇ ਬਾਰੇ ਵੱਡਾ ਦਾਅਵਾ ਜੋ ਹੈ ਉਹ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਸਿੱਖਿਆ ਮੰਤਰੀ ਗੁਰਮੀਤ ਸਿੰਘ ਮੀਥੇਰ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਕੀਤਾ ਗਿਆ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸ ਦਈਏ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਖੁਦ ਕਿਹਾ ਕਿ 10,500 ਅਧਿਆਪਕਾਂ ਦੀ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਲਦ ਭਰਤੀ ਹੋਣ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ। ਦੱਸ ਦਈਏ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਿੱਖਿਆ ਦੇ ਢਾਂਚੇ ਨੂੰ ਬਿਹਤਰੀਨ ਬਣਾਉਣ ਦੇ ਲਈ ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ ਅਧਿਆਪਕਾਂ ਦੀ ਭਰਤੀ ਕਰਨੀ ਲਾਜ਼ਮੀ ਹੈ। ਇਸ ਤੋਂ ਬਿਨਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕਹਿਣਾ ਹੈ ਕਿ ਸਿੱਖਿਆ ਢਾਂਚੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੁਧਾਰ ਜੋ ਹੈ ਉਹ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦਾ। ਤਾਂ 10,500 ਅਧਿਆਪਕਾਂ ਦੀ ਨਵੀਂ ਭਰਤੀ ਜੋ ਹੈ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਕਰਨ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ। ਹਾਲਾਂਕਿ ਜੇਕਰ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਜਾਵੇ ਬਰਨਾਲਾ ਦੀ ਤਾਂ ਬਰਨਾਲਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ETT ਅਧਿਆਪਕਾਂ ਦਾ ਲਗਾਤਾਰ ਧਰਨਾ ਜੋ ਹੈ ਉਹ ਸਿੱਖਿਆ ਮੰਤਰੀ ਦੇ ਘਰ ਦੇ ਬਾਹਰ ਜਾਰੀ ਹੈ। ਹਾਲਾਂਕਿ ਬੀਤੇ ਦਿਨਾਂ ਗੱਲ ਵੀ ਹੋਈ ਸੀ, ਪਰੰਤੂ ETT ਅਧਿਆਪਕ ਆਪਣੀਆਂ ਵੱਖ-ਵੱਖ ਮੰਗਾਂ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਸਿੱਖਿਆ ਮੰਤਰੀ ਦੇ ਘਰ ਦੇ ਬਾਹਰ ਡਟੇ ਹੋਏ ਨੇ। ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕਹਿਣਾ ਹੈ ਕਿ ਜਦੋਂ ਤੱਕ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਮੰਗਾਂ ਪੂਰੀਆਂ ਨਹੀਂ ਹੋ ਜਾਂਦੀਆਂ ਉਦੋਂ ਤੱਕ ਉਹ ਇੱਥੋਂ ਨਹੀਂ ਹਿੱਲਣਗੇ। ਤਾਂ ਦੂਜੇ ਪਾਸੇ 10,500 ਅਧਿਆਪਕਾਂ ਦੀ ਨਵੀਂ ਭਰਤੀ ਜੋ ਹੈ ਉਹ ਪੰਜਾਬ ਸਰਕਾਰ ਖੋਲ੍ਹਣ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ। ਹਾਲਾਂਕਿ ਜੇਕਰ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਜਾਵੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਸਿੱਖਿਆ ਮੰਤਰੀ ਗੁਰਮੀਤ ਸਿੰਘ ਮੀਥੇਰ ਵੱਲੋਂ ਅਧਿਆਪਕਾਂ ਸੰਬੰਧੀ ਇਹ ਵੱਡਾ ਐਲਾਨ ਜੋ ਹੈ ਉਹ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਪੰਜਾਬ ਵਿੱਚ ਜਲਦੀ ਹੀ 10,500 ਅਧਿਆਪਕਾਂ ਦੀ ਭਰਤੀ ਕੀਤੀ ਜਾਵੇਗੀ। ਨਵੀਂ ਭਰਤੀ ਕਰਕੇ ਅਧਿਆਪਕਾਂ ਦੀ ਘਾਟ ਨੂੰ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੂਰਾ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇਗਾ। ਇਸ ਨਾਲ ਨੌਜਵਾਨਾਂ ਲਈ ਰੁਜ਼ਗਾਰ ਦੇ ਮੌਕੇ ਵੀ ਵਧਣਗੇ। ਦੱਸ ਦਈਏ ਕਿ ਫਾਜ਼ਿਲਕਾ ਪਹੁੰਚੇ ਸਿੱਖਿਆ ਮੰਤਰੀ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਸੂਬੇ ਨੂੰ ਸਿੱਖਿਆ ਅਤੇ ਖੇਡਾਂ ਦੋਵਾਂ ਖੇਤਰਾਂ 'ਚ ਦੇਸ਼ ਦਾ ਚੋਟੀ ਦਾ ਸੂਬਾ ਬਣਾਇਆ ਜਾਵੇਗਾ। ਅਧਿਆਪਕਾਂ ਦੇ ਸਮਰਪਣ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਵੀ ਕਮੀ ਜੋ ਹੈ ਉਹ ਨਹੀਂ ਛੱਡੀ ਜਾਵੇਗੀ। ਪੰਜਾਬ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਸੂਬਾਈ ਸਕੂਲਾਂ ਨੂੰ ਸਰਵੋਤਮ ਬਣਾਉਣ ਦੇ ਲਈ ਰਾਸ਼ਟਰ ਨਿਰਮਾਤਾ ਅਧਿਆਪਕ ਸਰਕਾਰ ਲਈ ਅਹਿਮ ਭੂਮਿਕਾ ਨਿਭਾਉਣਗੇ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਦਾਅਵਾ ਕੀਤਾ ਕਿ ਫਾਜ਼ਿਲਕਾ ਦੇ MR ਕਾਲਜ
समेत सारे सरकारी कॉलेजों में नवे कोर्स भी जल्द शुरू किए जाएंगे, जिस दे नाल नौजवानों को उच्च सिक्ख्या के मौके मिलेंगे। खेडों बारे गलबात करदे गुरमीत मीथेयर ने कहा उन्हां दी सरकार ना सिर्फ अंतरराष्ट्रीय मुकाबलों में मैडल लियाउण वालियां नूं सन्मानित करेगी, सगों इस दे नाल ही अजिहा खेड माहौल भी बनाया जाएगा ता जो साडे नौजवान मैडल जित सकन। उन्होंने ऐलान किया कि जिन्हां भी पिंडां विच जमीन उपलब्ध होवेगी घाह वाले खेड मैदान आने वाले 2-3 सालों के सरकार वालों बनाए जाएंगे। तो जिथे पंजाब दे विच अध्यापकों की भर्ती करन बारे वड्डा ऐलान गुरमीत मीथेयर वालों किया गया, उत्थे तुहानूं दस दईए कि खेडां दे विच भी पंजाब नूं एक चोटी का सूबा बनाउण दे लई भी अहम ऐलान जो है गुरमीत सिंह मीथेयर दे वालों कर दिता गया, परंतु हुण देखना होवेगा कि जमीनी पद्धर दे उत्ते ये वादे कदों पूरे होंदे ने, क्योंकि लगातार कहा जाता है कि जदों एक सरकार ने सत्ता दे विच आउणा हुंदा है तां उह तों पहलां बहुत वड्डे वड्डे वादे किए जाते हैं या फिर सत्ता च आउण तों बाद तमाम ऐलान हो जाते हैं, परंतु ग्राउंड रियलिटीज़ की कुछ होर हुंदी है। पर हुण देखना होगा कि पंजाब दे विच आम आदमी पार्टी तो पंजाब दे लोकां नूं बहुत उम्मीदां ने, ये उम्मीदां कदों पूरियां हुंदियां ने यह देखना अपने आप दे विच काफ़ी दिलचस्प होगा, क्योंकि ऐलान वड्डे वड्डे आम आदमी पार्टी दे वल्लों कर दिते गए ने। इस वक्त की वड्डी खबर पंजाब सरकार दे नाल संबंधित सामने आ रही है, तुहानूं दस दईए कि जदों तो पंजाब दे विच आम आदमी पार्टी की सरकार आई है उदों बाद लगातार एक तो बाद एक वड्डे ऐलान जो ने सीएम भगवंत मान दे वल्लों किए जा रहे ने। जेकर हाल ही दे विच सब तो पहले ऐलान की गल की जाए तो तुहानूं दस दईए कि उन्होंने 25,000 नौकरियों का ऐलान किया, जिस दे तहत हुण तुहानूं दस दईए कि पंजाब दे विच भगवंत मान सरकार अध्यापकों नूं वड्डा तोहफा देन जा रही है, अध्यापकों दियां नवीं पोस्टा खुलन जा रही ने। दस दिए कि 10,500 अध्यापकों की नवी भर्ती जो है वह पंजाब दे विच आम आदमी पार्टी की सरकार जो है वह करन जा रही है। हालांकि इस दे बारे वड्डा दावा जो है वह पंजाब दे सिक्ख्या मंत्री गुरमीत सिंह मीथेयर दे वल्लों किया गया। तुहानूं दस दिए कि उन्होंने खुद कहा कि 10,500 अध्यापकों की पंजाब दे विच जल्द भर्ती हो जा रही है। दस दिए उन्होंने कहा कि पंजाब दे विच सिक्ख्या दे ढांचे नूं बेहतरीन बनाउण दे लई वध तों वध अध्यापकों की भर्ती करनी लाजमी है, इस तों बिना उन्हां दा कहना है कि सिक्ख्या ढांचे दे विच सुधार जो है वह नहीं हो सकता। तो 10,500 अध्यापकों की नवी भर्ती जो है पंजाब दे विच आम आदमी पार्टी की सरकार करन जा रही है। हालांकि जेकर गल की जाए बरनाला की तो बरनाला दे विच ETT अध्यापकों का लगातार धरना जो है वह सिक्ख्या मंत्री के घर के बाहर जारी है। हालांकि बीते दिन गल भी हुई सी, परंतु ETT अध्यापक अपनी वक्वक मंगां नूं लैके सिक्ख्या मंत्री दे घर दे बाहर डटे होए ने। उन्हां दा कहना है कि जदों तक उन्हां दीआं मंगां पूरियां नहीं हो जांदियां उदों तक वह इत्थों नहीं हिलणगे। तां दूजे पासे 10,500 अध्यापकों की नवी भर्ती जो है वह पंजाब सरकार खोलण जा रही है। हालांकि जेकर गल की जाए पंजाब दे सिक्ख्या मंत्री गुरमीत सिंह मीथेयर वालों अध्यापकों संबंधी यह वड्डा ऐलान जो है वह कर दिता गया। उन्होंने कहा है कि पंजाब विच जल्दी ही 10,500 अध्यापकों की भर्ती की जाएगी, नवी भर्ती करके अध्यापकों की घाट में पंजाब दे विच पूरा किया जाएगा। इस नाल नौजवानों लिए रुजगार के मौके भी वधणगे। दस दिए कि फाजिलका पहुंचे सिक्ख्या मंत्री ने कहा कि सूबे नूं सिक्ख्या अते खेडां दोवां खेत्रां च देश दा चोटी दा सूबा बनाया जाएगा, अध्यापकों के समर्पण में कोई भी कमी जो है वह नहीं छड्डी जाएगी, पंजाब सरकार के सूबाई स्कूलों नूं सर्वोत्तम बनाउण दे लई राष्ट्र निर्माता अध्यापक सरकार लई अहम भूमिका निभाउणगे। उन्होंने दावा किया कि फाजिलका के MR कॉलेज समेत सारे सरकारी कॉलेजों में नवे कोर्स भी जल्द शुरू किए जाएंगे, जिस दे नाल नौजवानों नूं उच्च सिक्ख्या के मौके मिलेंगे। खेडों बारे गलबात करदे गुरमीत मीथेयर ने कहा उन्हां दी सरकार ना सिर्फ अंतरराष्ट्रीय मुकाबलों में मैडल लियाउण वालियां नूं सन्मानित करेगी, सगों इस दे नाल ही अजिहा खेड माहौल भी बनाया जाएगा ता जो साडे नौजवान मैडल जित सकन। उन्होंने ऐलान किया कि जिन्हां भी पिंडां विच जमीन उपलब्ध होवेगी घाह वाले खेड मैदान आने वाले 2-3 सालों के सरकार वालों बनाए जाएंगे। तो जिथे पंजाब दे विच अध्यापकों की भर्ती करन बारे वड्डा ऐलान गुरमीत मीथेयर वालों किया गया, उत्थे तुहानूं दस दईए कि खेडों दे विच भी पंजाब नूं एक चोटी का सूबा बनाउण दे लई भी अहम ऐलान जो है गुरमीत सिंह मीथेयर दे वालों
कर दिता गया, परंतु हुण देखना होगा कि जमीनी पद्धर दे उत्ते ए वादे कदों पूरे होंगे ने, क्योंकि लगातार कहा जाता है कि जो एक सरकार ने सत्ता दे विच आउणा हुंदा है तां उह तों पहलां बहुत वड्डे वड्डे वादे किए जाते हैं या फिर सत्ता च आउण तों बाद तमाम ऐलान हो जाते हैं, परंतु ग्राउंड रियलिटीज़ की कुछ होर हुंदी है। पर हुण देखना होगा कि पंजाब दे विच आम आदमी पार्टी तो पंजाब दे लोकां नूं बहुत उम्मीदा ने, ये उम्मीदा कदों पूरियां हुंदियां ने ये देखना अपने आप दे विच काफ़ी दिलचस्प होगा, क्योंकि ऐलान वड्डे वड्डे आम आदमी पार्टी दे वल्लों कर दिते गए ने। ਪੰਜਾਬ ਅਤੇ ਪੰਜਾਬੀਅਤ ਨਾਲ ਜੁੜਿਆ ਹਰ ਮੁੱਦਾ ਹਰ ਖਬਰ ਨਿਰਪੱਖ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਤੁਹਾਡੇ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਦੇਵੋ ਸਾਡਾ ਸਾਥ, ਤਾਂ ਹੁਣੇ ਲਾਈਕ ਕਰੋ ਸਾਡਾ ਫੇਸਬੁੱਕ ਪੇਜ, ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰੋ ਯੂਟਿਊਬ 'ਤੇ ਅਤੇ ਫੋਲੋ ਕਰੋ ਇੰਸਟਾ ਅਤੇ ਟਵਿੱਟਰ 'ਤੇ ਨਿਰਪੱਖ ਪੋਸਟ, ਖਬਰ ਦੀ ਨਿਰਪੱਖ ਆਵਾਜ਼। ਵਿਜ਼ਿਟ ਕਰੋ www.nirpakhpost.com।